क्या तुमने सोचा कुछ लोग सोते हुए खर्राटे क्यों लेते? अरे पापा आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, तौबा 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 तौबा, भगवान माफ करे, ना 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 ना। तो देखो नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक व मुंह से होते हुए गले तक जाती है, फिर विंड पाइप से होते हुए छाती तक जाती है। अब होता क्या है कि जब हम जगे होते हैं तो हमारे शरीर का हर एक मसल्स अच्छे से काम कर रहे होते हैं, कोई भी रिलैक्स कंडीशन में नहीं होता है। पर जब हम सोते हैं तो हमारे मसल्स भी रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब गले के भी मसल्स रिलैक्स होंगे। इसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह सिकुड़ जाएगी। अब होगा ये कि जब हवा अंदर आएगी तो वह जगह कम होने की वजह से प्रेशर बनाएगी, प्रेशर की वजह से रिलैक्स मसल दूर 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 वाइब्रेट होने लगेंगे। बस जनरेटर चालू।